आप लोग अच्छे होते गाइज। हमारी तरह आप भी लंबा व्हील मारना चाहते हो लेकिन आप लोग से नहीं होता तो कोई बात नहीं गाइज। आप लोग का भाई आज बताया कि लंबा व्हील कैसे लगता है। तो हाँ, पहले अपना साइकिल का जो होगा क्लियर खोल लेना है। उसके बाद हाँ, ब्रेकिंग जरूरी है और जो फ्री व्हील आता है वो बड़ा रहना चाहिए, तभी आप लोग का गाइज अच्छा व्हील रहेगा। और हाँ, हवा टायर में कम रहना चाहिए, तभी होगा। धीरे धीरे ब्रेकिंग सीखना।